एक छोटा सा बालक था जिसका नाम था सलीम अली। एक दिन उसने एक नन्ही चिड़िया को देखा और उसी क्षण उसकी जीवन धारा बदल गई। केवल 10 वर्ष की आयु में जब उसने पहली बार गौरैया को ध्यानपूर्वक देखा और उसके व्यवहार को समझने का प्रयास किया, तभी उसके मन में पक्षियों के प्रति गहन अनुराग जाग उठा। समय बीतने के साथ साथ ये लगाव मात्र शौक नहीं रहा, यह उसका जीवन ध्येय बन गया। सलीम अली पर्वतों, घने वनों, दलदली प्रदेशों और तपते मरुस्थलों तक पहुंचे, केवल एक उद्देश्य से, पक्षियों को समझना, उनका अभिलेख बनाना और उनकी रक्षा करना। उन्होंने भारत का पहला वैज्ञानिक पक्षी सर्वेक्षण किया, अनेक ग्रंथ लिखे और संपूर्ण विश्व को बताया कि प्रकृति का सम्मान करना कितना अनिवार्य है। उनके अद्वितीय कार्यों ने भारत में वन्यजीव संरक्षण को नई दिशा प्रदान की। इसी कारण उन्हें सम्मानपूर्वक द बर्ड मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है।